दिखाने वाले हैं कि एक थाली से कैसे अद्भुत आवाज़ निकाल सकते हैं। सबसे पहले हम इसको नीचे पीटेंगे। पीटिए गाइस। आप इसकी आवाज़ को देख सकते हैं कि आवाज़ कितनी मधुर गूंज रही Once है। more. एक बार और चलो मेरे साथ कहिए। चलकर ऊपर पीटिए गाइस। आपको कुछ विचित्र आवाज़ें सुनाई दे रही हैं तो ये हमारे दोस्त हैं जो कलाकृतियाँ करते हैं। अब थाली को ऊपर बजाइए, थाली से ऊपर बजाइए। बस राजा।